The topic is network theorem, and basically the whole session is divided in two parts. First of all, I will summarize about the various type of network theorems, and then we will take a brief virtual lab session by which we can verify different type of network theorems. And if you have some idea about the network theorems, we have several type of network theorems. And first of all, we have to summarize them, and then thereafter we will do a lab session onto that. So internet connectivity is not very good, so I am switching off my video, and so that we can focus on our PPT itself. And later on, we will share some simulations and some online tools by which we can verify all these things. Right. So in certain network application, we cannot actually work with Ohm's law and Kirchhoff's law itself. We may have some complicated networks which contain some capacitances, some resistances, some inductances, and we may be given some AC network or some DC network. So we have to sometime calculate the current flowing through some circuit component. Anything can be asked in exam or in any, suppose if we are working on any project and we have to calculate and we have to verify that what value, what amount of current is flowing through along with some circuit component, then Ohm's law is not sufficient, or even KCL or KVL is not giving us the answer. So in such situation, we require the network theorem. And the very good thing which is you might be knowing, or you need to note it, that network theorems work with both AC and DC, whether it be a DC circuit or it be AC circuit. So one by one, later on when we discuss about all the network theorem, we will try to differentiate between the mode of calculation while we are working with an AC circuit or with DC circuit. So what kind of difference is there? So mainly I will focus on four network theorem. However, you might be knowing that two additional theorems are also there, which you cannot see here. I have included four most important network theorem, which are Thevenin's theorem, then Norton theorem, superposition, and maximum power transfer theorem. But let me tell you, beyond that, we have reciprocity theorem, we have compensation theorem, and a few more theorems are there which also come under the purview of network theorem. But as you can understand, we have the limitation of time. We cannot cover everything. And what I have planned, that if you understand the simulation, the virtual lab session of any one of this network theorem, you can do by yourself, right? Now, before proceeding, I have one question. Can I get one information from participant side? Are you connected with laptop or with your mobile? You can write in your chat box. I want this information, because this virtual session will not work in mobile. Whatever simulation tool we are using, that will be not working on mobile. So better is that if you have not your laptop right now, you try to join with laptop, because by the time I am completing my PPTs, you reconnect with your laptop, and then we can simultaneously we can see the simulation, we can do the virtual labs, and whatever practical difficulty you are having there, I can help you out. So in chat box, I am seeing most of the students are connected with mobile. So I don't know about the tablet, but perhaps tablet will work, because all these simulations require Java and Flash players. So I can't say about the tablets, but it will be difficult to access any simulation or any virtual lab in the mobile. So by that time, you can understand the things. So I listed four network theorems here. So first of all, let us summarize one by one them.
So Thevenin's theorem is basically the simplification of a complicated network. Now, let me start with the diagram over here. This diagram and this diagram, right? Now you see their title. If it is not visible, you can zoom on the diagrams. One is for DC network and another for AC network, right? Now I have not drawn any component over here, but we can anticipate. If we have a DC active network means in which current is flowing, components are not passive. So inside this DC network, we will have a component like resistance, we have power source, EMF source, etc., etc. So this is being converted to a voltage, individual voltage source along with a resistance, a combined resistance, which is being represented by RTH, right? So what is RTH? RTH is Thevenin's resistance, right? It is the resistance measured between the terminals with all the energy sources. Energy sources are basically the EMF sources replaced by their internal resistances. So this is the Thevenin resistance, and later on we will do one example also, numerical example. So at that time it will be more clarified. Here you need to understand that Thevenin resistance means we are calculating some kind of equivalent resistances, and to calculate that equivalent resistance, we have to remove some component, or we have to short some component, or we have to open the circuit sometime, right? Then on this figure B, we are representing a diagram for AC. Here we have the AC active network, and that is being converted in this diagram, right? Now see the symbolic difference. This was the voltage source in case of DC, and this is the voltage source in case of AC. Here you had the resistance RTH. Here you have the resistance ZTH. Why this difference in nomenclature has come, you can anticipate, you can understand, because AC may have a component like inductance, or it may have a component like capacitance. So they offer some impedance. So collectively, when we calculate the resistance offered by all the component, we call them some kind of reactance or some kind of impedance, totally impedance. Means collectively, the resistance offered by all kind of components which work with AC, that is represented by Z. This is a basic phenomena of LCR circuit technology, right? So here is the definition: a linear network consisting of number of voltage sources. Now, please remember this term. This is going to be important later on, voltage sources. And resistance can be replaced by an equivalent network having a single voltage source called Thevenin's voltage and a single resistance called Thevenin's resistance RTH. Means we are doing something like all the voltage sources, multiple voltage sources may be there, multiple batteries may be there, but we are doing something like we converting them into a single source, and we are doing some other methodology, some other technology we are using, utilizing some other procedures we are applying, by which different resistances can get converted into a single resistance, right? So let me proceed to next page. So, steps for solving electrical network using same Thevenin's theorem. So, first step is disconnect RL, which is load resistance, and obviously it becomes ZL in case of AC network. Let me tell you once again, whatever theorems we are going to discuss, they are applicable for AC and DC as well. This is the beauty of this discussion. Then calculate the open circuit voltage across AB, called Thevenin voltage VTH. अब हमने इसमें से RL को या ZL को निकाल बाहर फेंका है, तो वहां पे सर्किट ओपन हो गया है, तो उसके अक्रॉस जो वोल्टेज, उन पॉइंट्स को हम A और B बोल रहे हैं.
So whatever voltage we calculated across AB will be known as Thevenin voltage VTH. तो VTH हम पिछले पेज में मेंशन कर रहे थे, वो उसका एक डिटेल डेफिनेशन यहाँ पे आ गया। Then in step three, calculate Thevenin resistance RTH or Thevenin impedance ZTH if you are working with the AC by network reduction method by looking back to the circuit through AB. But what was the case earlier? We have this kind of RL over here, right? और बाकी सर्किट तो यहाँ है ही। In first step, what we did, we have removed this. इसको हमने हटा दिया और यहाँ हमने लिखा A and here you, we have written B. Can you see my drawing? Whatever I am writing on the screen, can you please confirm? Yes, sir. It is visible. Okay. Right. Thank you. So these are the points A and B. Now across those points and A and B, we have to calculate the Thevenin resistance RTH, right? And finally, draw Thevenin's equivalent circuit and reconnect RL in series with RTH. When all the simplification tasks have been done, again, make a circuit, simple circuit comprising of this RTH and VTH, right? So Thevenin theorem is better understood by the following example. So let me follow the next page, in which one example I have pasted here so that you can have a better understanding of this thing. So example is to find the current through 6 ohm resistor. 6 ohm resistor in the circuit shown in figure below. राइट, 6 ओम कहाँ है? ये देखिए, ये वाला 6 ओम है, ठीक है। और एक हमारे पास एक वोल्टेज सोर्स है, प्लस माइनस है। इसके लिए इससे ये पता चलता है कि ये एक डीसी वोल्टेज सोर्स है। अगर एसी होता तो यहाँ पे ऐसा साइन बना दिया जाता और प्लस माइनस हट जाता, बट दैट इज नॉट द केस। सो हियर वी आर वर्किंग विद द डीसी ओनली। सो अनदर रेजिस्टेंस वी हैव 1 ओम, वी हैव 2 ओम, वी हैव 8 ओम, राइट। अब in the last PPT, last page, we have seen that there are several steps to solve the, to apply the network theorem, right? So one by one we will verify them, we will see them. Okay, so what we are doing in step first, we are removing the resistor in question, right? So 6 ओम रजिस्टर, इसको हम आर एल मानते हैं, इसके अक्रॉस हमसे सवाल पूछा गया है, सो लेट अस ट्रीट इट एज आर एल। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर रिमूविंग इट। नाउ यू सी इन दिस डायग्राम ऑल अदर थिंग्स आर ओके, बाकी सारी चीजें सेम है, ओनली दिस थिंग इज गॉन। इसको हमने उड़ा दिया क्योंकि ये पहला स्टेप है, ठीक है। इसमें इतना ही, गो टू द नेक्स्ट पेज। Yes. Now step two comes, determination of Thevenin's voltage VTH. Now उसको हटाने के बाद हमको सबसे पहले VTH calculate करना होगा। VTH is nothing but the voltage across 8 ohm resistor. Now you see, अगर हमको voltage determine करनी है, मतलब RL तो यहाँ लगा हुआ था, so both these were in parallel basically. So VTH is basically the voltage across this parallel, में तो voltage यहाँ और यहाँ same रहता ना। So we have to focus now on the calculation of voltage across this 8 ohm resistor. How we do that? Let us see. Current through 8 ohm resistor will be equal to 15 divided by 8 plus 1. That is 1.67 ampere. You might be understanding it. ये कैसे हो गया? Here you see 1 ohm and 8 ohm. Earlier in the previous page, the power supply was also there. Ye basically next step ka diagram hai. So current will be 1.67 ampere. Now current is not our objective. Hamara maksad hai ki humko voltage nikalna hai is 8 ohm ke across. To uske liye kya kiya? Ye jo current calculated hai, isko
IR, V is equal to IR formula use karke, we calculated 13.33 volt. Now, this is our VTH. So, one parameter we calculated. Now, let me tell you, when we actually do the Thevenin's theorem experiment, verification experiment, we verify these parameters. हम क्या करते हैं उसमें, भले ही आप वर्चुअल एक्सपेरिमेंट करें सिमुलेशन बेस्ड या आप लैब में जाकर एक्सपेरिमेंट करें, यू ओनली हैव टू कंपेयर दीज पैरामीटर. यू हैव टू कंपेयर द वीटीएच, यू हैव टू कंपेयर आईएल. आप मेजर्ड वैल्यू और कैलकुलेटेड वैल्यू आपको सेम मिल जाती है, मींस योर थ्योरम इज वेरीफाइड. देन डिटरमिनेशन ऑफ थेवेनिन रेजिस्टेंस आरटीएच. RTH is calculated by short circuiting the 15 volt voltage source and looking back the network from terminals A and B as shown in figure 6.28, right? I have copied these figures from some book, that's why naming is according to that only. So figure 6.28, here we don't have any power source. और इसको तो हमने पहले ही गायब कर दिया था. अब बचा क्या, ये दो रेजिस्टेंस और ये तीसरा रेजिस्टेंस, राइट. अब टर्मिनल ए और बी के अक्रॉस अगर हमको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है, देन व्हाट इज द सिचुएशन, प्लीज सी इट केयरफुली. वी हैव दिस रेजिस्टेंस, देन वी हैव दीज टू रेजिस्टेंसेज, एंड द इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट दीज टू रेजिस्टेंसेज इज दैट दे आर इन पैरेलल, राइट. तो ये इसके और इसके पैरेलल है, ये पैरेलल है. तो यहां देखिए पैरेलल कैलकुलेशन किया गया है. इसको करने के लिए आपको वही फॉर्मूला है, 1 अपॉन आर इज इक्वल टू 1 अपॉन 1 प्लस, इट इज वेरी डिफिकल्ट टू राइट विद माउस बट स्टिल आई एम ट्राइंग, होप यू विल अंडरस्टैंड. तो ये करने से और इसका आप एलसीएम निकालोगे फिर और वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो आपको यही चीज मिल जाएगी, राइट. यू कैन वेरीफाई इट इन योर कॉपी, राइट. और उसके बाद 2 ओम्स जो है वो सीरीज में है, तो आप इसको ऐड करके 2.89 ओम्स निकाल सकते हैं. दिस इज योर RTH, थेवेनिन रेजिस्टेंस, राइट. अब सारी चीजें कैलकुलेट हो गई है, बस वी हैव टू ड्रॉ द इक्विवेलेंट सर्किट. Okay. Now, construction of Thevenin's equivalent circuit. Thevenin's equivalent circuit is shown in this figure 6.29. Now, parameters देखिए, याद करिए आप, वही हैं जो हमने last page पे discuss किए थे, right? And we only using this simple diagram for the determination of parameter which are expected or for the verification purpose which we are doing here. So VTH or RTH nikal liya humne us methodology se. Now again bring back your RL. You understanding it? हमने ये RTH और VTH निकालने के लिए ही खाली, मतलब अभी भी जो calculation हम कर रहे थे वो जब आप कोई थेवेनिन थ्योरम पे बेस्ड कोई सवाल करते हैं वो आपको डेमोन्स्ट्रेट करना तो जरूरी है, वो दिखाना तो जरूरी है, लेकिन एट द एंड ऑफ द क्वेश्चन मींस व्हेन यू आर राइटिंग द आंसर देयर इज नो इम्पोर्टेंस ऑफ दोज चेंजेस विच यू हैव इनकॉर्पोरेटेड. लास्ट में तो फिर आपकी फाइनल वैल्यू देखी जाएगी ना, जिसको कि आप किसी अल्टरनेट मेथड से भी, नॉर्टन थ्योरम से भी कर सकते हैं, राइट. सो हियर अगेन वी कनेक्टेड 6 ओम रजिस्टर and VTH is there, RTH is there. So as shown in figure 6.30, current through 6 ohm resistor. Now the things are simple, ye 6 ohm ho gaya, ye 2.89 hai RTH, dono series mein hai, to aap ohms law laga ke 1.5a answer nikal liye. So this was a simple, very simple example by which you can understand the working of Thevenin's theorem. इसमें फिर फर्दर कॉम्प्लिकेशंस आते हैं, आपको आरएल के साथ एक वोल्टेज सोर्स भी अटैच कर दिया जाएगा,
या आपको R1, RT, R2, R3, R4, R5 कई सारे रेजिस्टेंसेज कनेक्ट कर दिए जाएंगे. और अगर आप AC सर्किट के साथ काम कर रहे हैं तो इन AC सर्किट यू में हैव कैपेसिटेंसेज, यू में हैव इंडक्टेंसेज और उनके अलग अलग कॉम्बिनेशन सीरीज में पैरेलल में. तो उसमें आपको डिफरेंट मेथोडोलॉजी यूज करनी पड़ेगी. आपको ये ज्ञान भी होना चाहिए कि अगर कैपेसिटेंसेज सीरीज में है उसका क्या होता है, अगर पैरेलल में है उसको कैसे करते हैं, उसको करके आप रिड्यूस करेंगे, फिर आप नॉर्टन थ्योरम लगाएंगे, then you will proceed by this method, right? So this was a very fundamental and basic discussion on Thevenin's theorem. What I understand that the basic methodology, the basic principle you already know, it is just to orient you to do the some experimentation in virtual mode, right? Then comes Norton theorem. Norton theorem is, you can say you cannot do Norton theorem without using the Thevenin's theorem. Means we cannot directly jump to Norton theorem. Later on you will see that while doing the Norton theorem, we have to apply some concepts of Thevenin's also, right? Again, I will start with the diagram. Here also you have two diagram. One is working for DC. Another is working for AC, right? And DC active network and AC active network, I am not showing the individual component. You can anticipate resistances will be there in DC network and capacitances, inductance, resistance will be there in AC network. Now, only thing is that, जो कि आपको यहाँ पे समझना चाहिए कि ये सिंबल बदल गया है, ये वाला सिंबल बदल गया है, जो हम इक्विवेलेंट नेटवर्क निकाल रहे हैं के पैरामीटर निकाल रहे हैं बेसिकली, उसमें हमने थोड़ी मेथडोलॉजी चेंज कर दी है. पहले हम इस रेजिस्टेंस को यहां मानते थे सीरीज में, राइट? और ये सोर्स जो हम इक्विवेलेंट सोर्स का ईएमएफ निकाल रहे हैं वो कुछ अलग था उसका प्रॉपर्टी, राइट? एंड हियर आल्सो वी वर एज्यूमिंग दिस जेड टीएच हियर, बट इन दिस केस इट इज कमिंग इन द पैरेलल अरेंजमेंट. So first of all, we have to understand why this is happening. And let me tell you, please listen carefully. This is happening due to the concept of current source. You might be aware with the concept of voltage sources and current sources, right? The fundamental definition of a voltage source is like a source of EMF which can provide a constant value of voltage is known as voltage source. Similarly, current source means a source of EMF which can provide a constant value of current, right? और इसी के साथ एक disclaimer ये भी आ जाता है कि दुनिया में कोई भी source ऐसा नहीं है कि जो ideal voltage source हो या जो ideal current source हो, क्योंकि ohmic losses हर जगह है. आपके पास कोई भी ऐसा रेजिस्टेंस नहीं है, कोई भी ऐसा कंडक्शन वायर नहीं है जिसका की रेजिस्टेंस जीरो हो या जिसका की रेजिस्टेंस इनफाइनाइट हो. एक तरह के सोर्स को बनाने के लिए हम जीरो रेजिस्टेंस का रेजिस्टर चाहिए होता है या कंडक्टर चाहिए होता है, वायर चाहिए होता है. और दूसरे टाइप के करंट सोर्स को बनाने के लिए हमको इनफाइनाइट रेजिस्टेंस का रजिस्टर चाहिए होता है. अब हम करते क्या है, if we are because it will just expand my discussion, so I will not go into the detail, but let me tell you, agar aap ek voltage source ke sath kaam kar rahe hain to uska voltage source ka symbol ye hota hai. aur hamesha yaad rakhna isme jo resistance lagayi jati hai wo series mein lagayi jati hai, theek hai? aur ek jo current source hoti hai uska jo current flow ka direction hai ek arrow se dikha dete hain aur usme plus minus kabhi bhi nahi dikhate hain kyunki arrow gives the information of everything. aur isme jo aap resistance lagate hain wo parallel lagate hain. ab aisa kyun hota hai isko bhi main aapko ek sentence mein bata dun. this is supposed to be very very small, jisko main abhi bol raha tha ki duniya mein hamare paas aisa koi conduction wire nahi hai jiska resistance zero ho. humko minimum resistance वायर चाहिए इस केस में, सो दैट व्हाटएवर वोल्टेज वी आर हैविंग व्हिच इज जनरेटेड बाय दिस सोर्स, ऑलमोस्ट होल वोल्टेज शुड कम हियर, कोई लॉस ना हो उसमें. सिमिलरली इफ वी हैव दिस हाई वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस,
this high value of resistance applied in parallel, and then we have some load connected here. तो ये क्या करेगा कि यहाँ तो वोल्टेज, यहाँ तो रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा है, तो यहाँ का जो करंट वैल्यू है दैट विल बी नलिफाइड. यहाँ से कोई करंट फ्लो नहीं होगा. द होल करंट इज गोइंग इनटू योर आरएल पार्ट. तो ये मेथडोलॉजी है करंट और वोल्टेज सोर्सेज के वर्किंग की. नाउ लेट मी टेल यू वंस अगेन, सेम प्रॉब्लम कैन बी सॉल्व बाय थेवेनिन एज वेल एज नॉर्टन थ्योरम. It is your wish कि आप उसको करंट सोर्स वाले मैकेनिज्म से करना चाहते हैं या उसको वोल्टेज सोर्स वाले मैकेनिज्म से करना चाहते हैं, राइट? मतलब हर केस में ऐसा पॉसिबल नहीं होगा, लेकिन अगर आप सिंपल कोई फंडामेंटल क्वेश्चन कर रहे हैं जैसा कि हम प्रीवियस एग्जांपल देख रहे थे, तो उस केस में आप उस सवाल को नॉर्टन से भी कर सकते हैं. लेकिन मेथोडोलॉजी आपको यही अडॉप्ट करनी होगी. वहां आप वोल्टेज सोर्स एज्यूम करेंगे जब फाइनली आप ड्रॉ करेंगे इक्विवेलेंट सर्किट को, एंड हियर यू विल प्लांट ए करंट सोर्स. ठीक है ना? और करंट सोर्स वोल्टेज सोर्स का एक सिंपल मीनिंग मैंने बता दिया. सो व्हाट आर द टेक आउट्स ऑफ दिस पेज? IN एंड RTH. लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट आर दोज. IN इज द शॉर्ट सर्किट करंट बिटवीन द टू टर्मिनल्स ऑफ द नेटवर्क. शॉर्ट सर्किट करना होगा मीन्स हमको कुछ कंपोनेंट हटा के उसको शॉर्ट कर देना होगा, राइट? RTH इज द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मेजर्ड बिटवीन द टर्मिनल विद ऑल द EMF सोर्सेज आर रिप्लेस्ड बाय देयर इंटरनल रेजिस्टेंस. तो RTH, TH आ रहा है ना आपके, दिस TH इज व्हाट? TH स्टैंड्स फॉर प्रीवियस थ्योरम. इसीलिए मैं कह रहा था आप थेवेनिन नहीं पढ़ोगे, सीधे नॉर्टन पे जंप करोगे, काम चलेगा नहीं. वी हैव टू अप्लाई सम कॉन्सेप्ट, सम कंसीडरेशन ऑफ Thevenin theorems also, even while doing the Norton one. Right. Next page, let me go. Yes, steps to solve electrical networks with the help of Norton's theorem. Pehla step, replace load RL in the case of AC networks. इम्पीडेंस ZL, क्योंकि हमको पता है दोनों के लिए काम करता है, तो हम एक जनरल मेथडोलॉजी लिख रहे हैं. Through which current is needed by short circuit. Then calculate short circuit current called Norton's current IN. Right? IN का mention previous page में भी था. So Norton's current is basically the IN. Through the short circuit using mass analysis, Ohm's law और current division, जो भी आपको suitable हो. क्योंकि जैसे हमने इसको previous वाले example में भी use किया था. हमने कुछ कंपोनेंट हटाए थे, उसके बाद हमने इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाला था नोडल एनालिसिस को यूज करके. तो कोई भी मेथडोलॉजी आप यूज कर सकते हैं. देन कैलकुलेट थेवेनिन रेजिस्टेंस RTH, थेवेनिन इंपीडेंस ZTH इन केस ऑफ एसी नेटवर्क बाय नेटवर्क रिडक्शन मेथड बाय लुकिंग बैक द सर्किट थ्रू द शॉर्ट सर्किट. मतलब जैसे ये आपके पास यहाँ RL था ना, तो ये कहता है कि सबसे पहले तो इसको इसको आप शॉर्ट कर दो. शॉर्ट कर दो मतलब ये वायर जोड़ दो, ठीक है? और फिर उसके बाद इस स्टेप में ये वायर को भी हटा के यू राइट हियर ए, यू राइट हियर बी. अब जो भी मेजरमेंट होगी, मतलब जो आपका मल्टीमीटर के जो पॉइंटर्स होंगे, जो कनेक्टर्स होंगे, वो इस ए और बी पे कनेक्ट होंगे, राइट? Finally, draw Norton's model and reconnect RL in parallel with RTH, just like the last step of previous discussion, Thevenin theorem. Okay, so again we have one example to understand the Norton theorem working. Find the current through 6 ohm resistor. This is your as RL. Okay, so this is RL, and then we have 2 ohm, 1 ohm, 8 ohm, and we have a voltage source which is having 15 volt. मैंने कैसे पहचाना ये voltage source है? Because ये plus और ये minus. और अगर ये voltage source current source होता तो यहाँ पे ये sign लगा होता, right? So we have this voltage source, and by that voltage source we can reduce it into a equivalent Norton network, and accordingly we can do the things. Yes.
रिमूवल ऑफ रजिस्टर इन क्वेश्चन, ये रिमूव हो गया. देन सिक्स होम रेजिस्टेंस इज रिमूव्ड एंड इट इज रिप्लेस्ड बाय शॉर्ट सर्किट, और शॉर्ट भी कर दिया उसको. द करंट थ्रू द शॉर्ट सर्किट इज कॉल्ड नॉर्टन करंट. अब इस वायर के थ्रू जो करंट फ्लो कर रही है, या हम ये भी कह सकते हैं कि इस 2 ओम रेजिस्टर के थ्रू जो करंट फ्लो कर रही है, क्योंकि एक ही करंट फ्लो करेगी, दैट विल बी नोन एज योर नॉर्टन करंट IN. तो उसको कैसे डिटरमाइन करना है? IN इज नथिंग बट द करंट फ्लोइंग थ्रू द शॉर्ट सर्किट एज सीन इन एवर फिगर. 8 ओम एंड 2 ओम आर इन पैरेलल and this parallel equivalent resistance is in series with 1 ohm resistance. Therefore, the effective resistance of the network is what happening here? You see the present state of this circuit. यहाँ कोई चीज नहीं लगी हुई है, यहाँ का जो resistance था वो हमने हटा दिया, ठीक है. हमारे पास एक ही resistance है, एक ही power source है, ये है और ये है. So in this situation, 1 ओम इज इन सीरीज विद दीज टू. ये दोनों जो है दे आर इन पैरेलल, और ये पैरेलल इसके साथ सीरीज में है. यू गेटिंग माय पॉइंट? और ये कंडीशन तब चेंज हो जाएगी जब हम यहाँ पे ओरिजिनल RL ले आएंगे. बट फॉर्चुनेटली वी नीड नॉट टू बॉदर अबाउट द RL एज पर द मेथडोलॉजी विच वी अडॉप्ट इन केस ऑफ नॉर्टन्स थ्योरम, राइट. सो ये हमने हटा के अब हम ये जान रहे हैं कि ये दोनों तो आ गए पैरेलल में, और ये दोनों का जो इक्विवेलेंट होगा वो 1 ओम के साथ सीरीज में है. ओके, सो इसका और इसका पैरेलल कैलकुलेट करिए, 8 पैरेलल 2 कैलकुलेट करिए, तो LCM मेथड से ये आ जाएगा, और उसको फिर 1 के साथ सीरीज में ऐड कर दीजिए, इट विल कम आउट टू 2.6. ओके, सो ये हमारे को अभी ये आईए नहीं आया है, ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाला है. ओके, इसके बाद आईएन निकालने में फिर एक और स्टेप होगा, राइट. सो नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप, द करंट सप्लाइड बाय 15 वोल्ट सोर्स विल बी इक्वल टू टोटल करंट, इतनी आएगी इससे. करंट थ्रू शॉर्ट सर्किट IN इज नथिंग बट द करंट थ्रू 2 ओम रेजिस्टर्स, ये वाला रेजिस्टर, इसके थ्रू जितनी भी करंट जाएगी दैट विल बी 2 ओम, दैट विल बी द IN. नाउ दिस करंट डिवीजन IN इज डिटरमाइन एज 5.77 इंटू 8 डिवाइडेड बाई 8 प्लस 2, दैट इज इक्वल टू 4.62. आई डोंट नो वेदर यू आर अवेयर विद द करंट डिवीजन एंड वोल्टेज डिवीजन, वट आई बिलीव यू you know that procedure. Basically what we are doing, हमको इससे कितनी करंट फ्लो हो रही है वो तो आ गया 5.77, और यहाँ पे जाके ये करंट जो है दो भागों में बढ़ जा रही है. ओके, वन पार्ट इज 2 ओम, अनदर पार्ट विच इज गोइंग टूवर्ड्स द 8 ओम रजिस्टर्स. हमको चाहिए 2 ओम रजिस्टर वाले में. आप सिंपल एल्जेब्रिक मेथड से करके देखेंगे इसको तो ये वाली एक्सप्रेशन आएगी. और सिमिलरली अगर आपको 8 ओम वाले रेजिस्टेंस से कितना करंट फ्लो हो रहा है दैट यू हैव टू कैलकुलेट, तो इसकी जगह क्या आ जाएगा पता है? यहाँ आपको 2 आ जाए. एंड प्रैक्टिकली ऑल्सो यू कैन अंडरस्टैंड, इफ द रेजिस्टेंस इज हाई, आई एम टॉकिंग अबाउट ए पैरेलल सर्किट, राइट. इफ द रेजिस्टेंस इज हाई करंट विल बी फ्लोइंग लेस, एंड इफ द रेजिस्टेंस इज लो करंट विल बी हायर. मतलब आपके पास 10 एम्पियर करंट फ्लो हो रही है और आगे जाके एक नोड है जिसमें पैरेलल में रेजिस्टेंसेज लगे हुए हैं, तो जो रेजिस्टेंस ज्यादा है जिस साइड का वहां करंट कम जाएगी, क्योंकि वो ज्यादा रेजिस्टेंस ऑफर हो रहा है, और जिस तरफ का कम है वहां ज्यादा करंट आएगी, राइट. तो दैट इज द थिंग. देन constructions of Norton equivalent circuit which is figure 6.68, this one. So RTH whether we calculated, let me check you just a minute.
Yes. Just a minute. This we have done 4.62 ampere we calculated, and RTH is basically yes. This step we have not discussed. Let me discuss it again. Just a second. So Thevenin's resistance. What is happening? I think. Please hold on for a second. Yes. Just a second. So up to this calculation we have done. Now RTH I have not discussed perhaps. So RTH is calculated by short circuiting the 15 volt. Now you see the situation in this diagram. RL we already removed here. Now whatever voltage source we had, we also have short circuited that. हटा दिया उसको, खाली वायर को शॉर्ट कर दिया, right? Now RTH will be equal to the RAB. जो आप याद करिए, I was just discussing that the resistance will be like we are connecting two terminals of a multimeter, of a voltmeter over multimeter here or a resistance meter here, and the determining the resistance value, right? अगर हम यहां से देखें रेजिस्टेंस मेजर करने के लिए, तो अब सिचुएशन चेंज हो जाएगी. प्लीज सी इट केयरफुली, अदरवाइज इट विल बी समहाउ कंफ्यूजिंग. क्योंकि पहले हम इसको और इसको पैरेलल में रख रहे थे. नाउ सिचुएशन हैज चेंज्ड. नाउ 1 ओम एंड 8 ओम दे आर इन पैरेलल एंड 2 ओम हैज बिकम इन सीरीज. यू गेटिंग माय अप्रोच? बिकॉज no connection is there here, over here. That's why this, first of all, this 2 ohm comes, then here whatever current value is there, that is being bifurcated in two parts, means we have two parallel resistances. So parallel ka calculation kar liya aur aapko 2.89 ohm RTH mil gaya. So from this page, please remember IN is equal to 4.62 ampere and RTH is equal to 2.89 ohm, and these data we will use in next page. Construction of Norton equivalent circuit. Now we have the data from previous page. RTH was 2.89, IN was 4.62 ampere. And as per the methodology of the Norton circuit, we have to demonstrate that this RTH is connected in parallel to this source, because we are treating it as a current source, right? बल्कि ये इस तरह का इसका demonstration सही नहीं है, यहाँ पे correct, right? अब जब हम यहाँ पे इसको दिखा रहे हैं, क्योंकि हम इसको RTH को parallel में दिखा रहे हैं ना, so means we are using a current source. तो करंट सोर्स है, तो ये इसका जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है उसको पैरेलल में करना पड़ेगा. एंड उसके बाद जो वापस हम जो हमारा प्रोसीजरल स्टेप है, हम जो आरएल है उसको वापस ले आएंगे, और ऑब्वियसली दैट विल बी पैरेलल, राइट. अब ये एक सिंपल सा कैलकुलेशन रह गया, जिसमें एक आपने बैटरी लगाई हुई है और दो आपके रेजिस्टेंसेज हैं जो कि आपस में पैरेलल में, राइट. और इसके लिए भी आपको मोस्ट ऑफ द पैरामीटर पता है, कि आपको पता है कि इसमें 4.62 एम्पीयर करंट फ्लो हो रही है. देयरफॉर हमको निकालना क्या है, लोड करंट. इन इलेक्ट्रॉनिक्स और इन सर्किट एनालिसिस प्रॉब्लम्स वी आर मोस्टली इंटरेस्टेड इन करंट, बिकॉज हमको ये चिंता रहती है कि कोई कंपोनेंट हुक तो नहीं जाएगा, किसी में हीट लॉस ज्यादा तो नहीं होगा. तो वो निकालने के लिए हमको ऑलवेज करंट हेल्प्स अस, तो हम इंटरेस्टेड रहते हैं करंट में. Therefore, the current through 6 ohm resistors
उसको फिर से वही जो प्रीवियस पेज में हम डिस्कस कर रहे थे करंट डिविजन मेथड से 6 ओम से निकालना है तो डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में 2.89 ये वाला रेजिस्टेंस आएगा और डिवाइडेड बाय 2.89 प्लस 6 एंड मल्टीप्लाइड विद द होल करंट, मतलब 4.62 का कौन सा प्रोपोर्शन यहां से होके जाएगा उसको निकालने के लिए ये एक्सप्रेशन है एंड इट कम्स आउट टू बी 1.5 एम्पीयर, राइट। तो थर्ड वन इज सुपरपोजिशन थ्योरम। सुपरपोजिशन थ्योरम is little bit simpler as compared to Norton and Thevenin's theorem. In a linear network having number of voltage or current sources and resistances, the current voltage through any branch of the network is the algebraic sum of the currents and voltages due to each of the source when acting independently. If the internal resistances are not known, voltage source is replaced by short circuit and current source is replaced by open circuit. This thing you need to remember. हालांकि आपको जो कॉमन क्वेश्चन मिलेंगे उसमें आपको मोस्ट ऑफ द टाइम वोल्टेज सोर्सेज ही मिलेंगे, और जो भी आप सवाल में कोई नेटवर्क से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम देखते ना उसका मतलब कंफ्यूज मत हो जाइए कि ये करेंट सोर्स तो नहीं गई, 99% टाइम इट इज द वोल्टेज सोर्स ऑन अंटिल एंड अनलेस स्पेसिफिकली मेंशन की करेंट सोर्स है, क्योंकि प्रैक्टिकली करंट सोर्स उतने फ्रिक्वेंट नहीं है। आप एक ईएमएफ जनरेटर बनाते हैं, एक बैटरी बनाते हैं, तो वो आपका एक वोल्टेज सोर्स होता है। सेलेक्टेड सोर्सेस से आने वाली जो सप्लाई होती है, जैसे कि फोटो सेल है, सोलर सेल है, फोटो इलेक्ट्रिक सेल है, उससे जो आपको आउटपुट मिलता है दैट इज समहाउ यू कैन से नियर टू द बिहेवियर ऑफ ए करंट सोर्स। तो आप एक सोलर सेल को एक करंट सोर्स की तरह ट्रीट कर सकते हैं, राइट, बिकॉज उसमें भी जो पावर जनरेशन है या जो बैंड गैप स्विचिंग है दैट इज अफेक्टिंग द फ्लो ऑफ करंट एंड द अमाउंट ऑफ करंट, दैट्स व्हाई इट इज द फैक्ट इज, राइट। तो एक अगर सिंपल डायग्राम से मैं इसको समझाना चाहूँ, और लेट मी डायरेक्टली गो टू द नेक्स्ट पेज इन विच वंस अगेन वी हैव वन एग्जाम्पल प्रॉब्लम। बस आपको कैरी इतना करना है इस पेज से कि जितने भी करंट और वोल्टेज सोर्सेज है, जितने भी करंट और वोल्टेज सोर्सेज है उसको एक एक करके हम शॉर्ट करेंगे और इक्विवेलेंट करंट वोल्टेज निकालेंगे हर मैश में, हर पार्ट में, और उसको फिर एक एल्जेब्रिक सम उसका निकाल लेंगे। सो हियर आर द स्टेप्स। फर्स्टली ऑल इंटरनल इंपीडेंसेज आर रिप्रेजेंटेड एज external impedances. For a voltage source, internal impedance is represented as external impedance in series with the ideal voltage source. For a current source, it is represented as shunt resistance in parallel with ideal current source. Means ये बताया गया है कि आपका जो sources की जो resistance है उसको आपने कैसे assign करना है circuit में, और अगर नहीं दिया हुआ है कोई कमेंट नहीं है, फिर तो बहुत अच्छी कंडीशन है, सिंपलिसिटी है उसमें, आपको इस चीज के बारे में बॉदर करना ही नहीं है। यू जस्ट रिमूव आउट द वोल्टेज सोर्स वन बाय वन और शॉर्ट इट, वायर को सीधे कनेक्ट कर दीजिए वहां पे, दोनों एक साथ नहीं निकालने। अब सुपरपोजिशन थ्योरम, लेट मी टेल यू, सुपरपोजिशन थ्योरम स्ट्रिक्टली वहीं पे यूज होगी जहां पे पहली बात नंबर ऑफ मैशेज हो, एक से ज्यादा, दो मैश हो, तीन हो, चार हो, और हर मैश में एक एक ईएमएफ सोर्स। ये बाद में डिसाइड होगा कि कौन सा ईएमएफ सोर्स वोल्टेज सोर्स है, कौन सा ईएमएफ सोर्स करंट सोर्स है, लेकिन नेसेसरी कंडीशन इज दैट मल्टीपल मैशेज शुड बी देयर एंड दोज मैशेज स्ट्रिक्टली कंसिस्टिंग वोल्टेज और करंट सोर्सेज। तो हम क्या करेंगे, सुपरपोजिशन थ्योरम अप्लाई करने के लिए एक एक करके उनको हटाएंगे और बाकी दोनों की वजह, जैसे सपोज करिए तीन मैश है, एक का वोल्टेज सोर्स हमने हटा दिया, शॉर्ट कर दिया उसमें, लेकिन वो कनेक्टेड है बाकी दोनों मैश से भी, तो वहां से उसको कुछ ना कुछ करंट मिलेगा, रिजल्टेंट करंट मिलेगा, तो उसको कैलकुलेट कर लेंगे, नोट डाउन कर लेंगे, उसको बोलेंगे आई वन। फिर बीच वाला जो मैश है उसके ईएमएफ सोर्स को गायब करेंगे, फिर भी उसमें करंट फ्लो करेगा क्योंकि बाएं और दाएं आपने ईएमएफ सोर्स लगाया हुआ है,
जो बीच वाले मैच में करंट फ्लो कर रहा है उसको बोलेंगे I2, इसी तरह से निकालेंगे I3। सुपरपोजिशन थ्योरम ये कहता है कि I = I1 + I2 + I3, जो ओवरऑल करंट फ्लोइंग इन द नेटवर्क है वो सुपरपोजिशन से मिलेगी। सुपरपोजिशन इज ए कॉमन वर्ड, अगर आप ऑप्टिक्स पढ़ते हैं, इंटरफेरेंस पढ़ते हैं, तो वहां सुपरपोजिशन थ्योरम होता है। जो आपके डार्क और ब्राइट फ्रिंजेस बनती हैं उसका अगर आपको मैथमेटिकल एनालिसिस करना है, कोई ट्रिक फॉर्मूला डिराइव करना है इंटेंसिटी के लिए, यू टेक हेल्प ऑफ सुपरपोजिशन थ्योरम। उसमें वो क्या कहते हैं कि डोंट बॉदर अबाउट द डायरेक्शंस, नो नीड टू मेंशन एनी वेक्टर क्वांटिटी ओवर हियर, ओनली द एल्जेब्रिक सम इज टू बी डन, एंड बाय दैट एल्जेब्रिक सम व्हाटएवर वैल्यू ऑफ द रिजल्टेंट वी आर गेटिंग दैट विल बी ट्रीटेड एज द रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड ऑफ द new wave, which is the resultant wave, right? So response कभी कभी बोला जाता है, क्योंकि हम voltage भी use कर रहे हैं, current source भी use कर रहे हैं, तो एक common word response use कर लेते हैं electronics terminology में। तो response due to each source is determined by considering only one source at a time, the same thing I was discussing, while other sources are made inactive. Total response is found by adding all individual responses, right? So let us see the applicability of it. Yes, by superposition theorem, find the current flow through 6 ohm resistor in the current circuit shown in figure 6.1. कौन सा रजिस्टर बोला? 6 ohm, ये रहा 6 ohm, इसमें आपको करंट फ्लो करनी है। नाउ यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट एवर सर्किट अरेंजमेंट इज गिवन, यहाँ पे भी एक वोल्टेज सोर्स है और यहाँ पे भी है, सो करंट विल बी कंट्रीब्यूटेड बाय बोथ द सोर्सेस बिकॉज इट इज द ब्रांचिंग रेजिस्टेंस मिडिल वन, राइट? तो यहाँ पे हम सुपरपोजिशन थ्योरम को समझ सकते हैं। Now, whatever steps we were discussing in previous phase, उसके हिसाब से आप लोग को anticipate करना चाहिए कि पहले मैं इसको हटाऊंगा, ठीक है, और करंट निकालूंगा, फिर मैं इसको वापस ले आऊंगा, फिर इसको हटाऊंगा और मैं करंट निकालूंगा, राइट? सो दैट थिंग वी हैव टू सी। लेट अस गो टू द नेक्स्ट पेज। यस, the network has two voltage sources of 24 volt and 18 volt, right? First 18 volt source yahan ka chala gaya, is made inactive by short circuiting it as shown in figure 6.2. all other components are same, bas ye I4 I5 I6 ye kar diya isme, right? The equivalent resistance across 24 volt source is iske across we want to calculate the resistance, right? So what will be that? Now once again it is somewhat the situation which we seen in previous example also. 4 and 6 are in parallel and they are in series with 5. Again see the situation, ye wala jo mesh hai ye isolated hai, राइट? तो ये दोनों जो होंगे दे आर इन पैरेलल और कलेक्टिवली दे आर इन सीरीज विद दिस सर्किट, राइट? मतलब इन दोनों को हम एक सेपरेट सर्किट मान के उसको पैरेलल कैलकुलेशन करेंगे एंड देन वी विल ऐड इट इनटू 5 ohm रेजिस्टेंस, ओके? तो ये कैलकुलेशन आगे बढ़ी, तो यू कैन चेक इट आउट, इट विल कम आउट टू बी 7.4 ohm। सो द करंट सप्लाइड बाय 24 वोल्ट सोर्स अलोन I5 इज इक्वल टू 24 डिवाइडेड बाय 7.4 दैट इज 3.24 एम्पीयर। मतलब देखिए कितना आसान मेथड है, ये सबसे आसान लगता है मेरे को सारे नेटवर्क थ्योरम में। आपके पास एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क है जिसमें रेजिस्टेंसेज कई सारे पड़े हुए हैं, कई सारे पावर सोर्सेज हैं, आप एक एक करके हटाइए सब, राइट? और बाकी की वजह से जो इक्विवेलेंट आउटपुट आ रहा है उसको देखिए एंड देन अप्लाई द सुपरपोजिशन प्रिंसिपल, ओके? नेक्स्ट पेज। सो हियर ऑल्सो
using current division technique, the current through 6 ohm resistor, now you see this voltage has gone, it has been shorted, right? So usi methodology se we calculated 1.3 ampere. Ab ye wale dono parallel mein ho jayenge, so we can calculate it as 1.3. so 24 volt source is short circuited and 18 volt source is made operative as shown in figure 6.3, right? And the equivalent resistance across 18 volt is now 6.73 ohm that we calculated. Hence the current supplied by 18 volt source alone I4 dash, matlab khali pehle humne kya isko symbol kya diya tha, I5 diya tha shayad, now we are calling it as I4 dash, right? Is wale source ke liye it is 2.67 ampere. Using current division technique, the current through 6 ohm iske through is equal to 1.21 ampere. Ab ye humne pehle wale voltage source ke liye bhi nikal liya, that is 1.3, और दूसरे वाले के लिए भी निकाल लिया. सो सुपरपोजिशन, दिस इज द अल्टीमेट एप्लीकेशन ऑफ सुपरपोजिशन प्रिंसिपल. ये है सुपरपोजिशन, जहां पे आपने इंडिविजुअल कंपोनेंट्स कैलकुलेट करे और उसके बाद आप उसको ऐड कर दे रहे सिंपली, राइट? ये तो फिर खाली आपको एक और एग्जांपल है, डोंट बॉदर अबाउट दैट. Then maximum power transfer theorem, I will read it quickly because I have to spare some time for virtual labs also. Those are more important. Later on, if you need this PPT, I will share this PPT with you. So every fundamental, every example, you can understand in detail. Maximum power transfer theorem says maximum power is transferred from source to load when the load resistance is equal to the source resistance. So somewhat in this case we will have some concept of source resistance, which will comprise of internal resistance and other resistances which are in circuit, and we understand the meaning of load resistance to which we are interested to calculate the current value or the voltage value. ठीक है ना? तो ये एक basically एक condition को बताता है, जब बाकी सारे रेजिस्टेंस और लोड रेजिस्टेंस इक्वल हो जाएंगे, RS और RL इक्वल हो जाएगा, इन दैट कंडीशन वी विल हैव द मैक्सिमम पावर ट्रांसफर टू टू द लोड रेजिस्टेंस. तो ये RS वैल्यू और ये RL वैल्यू शुड बी इक्वल टू सेम, राइट? तो इसमें आप देखिए, देयर आर टू केसेस, फर्स्ट इज डीसी सोर्स एंड सेकेंड वन इज एसी सोर्स. But here only let me tell you there is no fundamental difference, क्योंकि AC वाला मैं discuss नहीं करूँगा. Here only I am telling कि AC वाला जब आप calculate करेंगे उसमें खाली RS में या RL में कुछ capacitance जाएंगे या कुछ inductance जाएंगे, तो उनका आप accordingly impedance निकालेंगे और बाकी जो fundamental mode of operation है उसे में. तो ये देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल I इज इक्वल टू V अपॉन आर एस प्लस आर एल, वेरी सिंपल कैलकुलेशन. सोर्स रेजिस्टेंस, आर एल इज लोड रेजिस्टेंस, एंड इन प्रीवियस पेज वी हैव सीन दैट ओनली टू रेजिस्टेंसेस वर देयर. तो ये करके I निकाल लीजिए, फिर हर कोई जानता है पावर डिलीवर्ड के लिए फॉर्मूला हम यूज करते हैं I स्क्वायर इंटू आर एल, राइट? यूजिंग दिस इक्वेशन फर्स्ट P can also be written as I की तो ये वैल्यू है ना, सॉरी I की ये वैल्यू है. सो हम यहाँ सो दिस I वैल्यू हैज कम हियर, राइट? और ये हमारे पास ये आ गया, राइट? V स्क्वायर इंटू आर एल डिवाइडेड बाई आर एस प्लस आर एल स्क्वायर, होल स्क्वायर. नथिंग न्यू इन इट. द न्यू थिंग इन इट दैट आर एस इज इक्वल टू आर
L. ये कहता है मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम, अगर आपको पी मैक्स चाहिए ना, पी मैक्स चाहिए तो आपको ये करना पड़ेगा. दिस इज सुपर मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम. इफ यू रिक्वायर मैक्सिमम पावर इज डिलीवर्ड टू लोड, यू डू आर एस इज इक्वल टू आर एल, और यहीं पे आप आर एस को आर एल बना दीजिए. ठीक है, तो ये एक्सप्रेशन क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा v स्क्वायर अपॉन 4 आर एल स्क्वायर. ये क्या है, आर एल स्क्वायर नहीं होगा, आर एल से आर एल कट जाएगा, आर एल होगा. दिस इज पी मैक्स, ये मेरे ख्याल कहीं मैंने लिखा भी होगा इसमें, यू सी हियर, लेट मी क्लियर दिस थिंग, दिस एनोटेशन लेट मी क्लियर. तो ये देखिए, आई एम टॉकिंग अबाउट दिस एक्सप्रेशन बिकॉज आर एस इज इक्वल टू आर एल, एंड हाउ डिड आई नो दिस कंडीशन इज रिक्वायर्ड, दैट कॉमन टेक्निक मैक्सिमा मिनिमा फाइंड आउट करने की. अगर आपको P max चाहिए तो DP को DRL वेरिएबल है ना, RS वेरिएबल नहीं है, वो तो सर्किट के जो इंटरनल रेजिस्टेंसेज है या जो और कंपोनेंट कनेक्टेड हैं वो सारी चीजें हैं उसमें, राइट. तो आप इसको RL के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करिए और जीरो के इक्वेट कर दीजिए, तो जो चीज आपको मिलती है वो RS इज इक्वल टू RL है. इसीलिए हम इतने कॉन्फिडेंटली बोलते हैं कि इफ यू रिक्वायर पी मैक्स, दिस थिंग इज टू बी फॉलोड, और जैसे ही आप इसमें ये वैल्यू रखेंगे तो आपको ये चीज मिल जाएगी. That's it. तो ये आपका मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम है. एंड एज आई टोल्ड यू, आई एम नॉट गोइंग टू द एग्जाम्पल एंड द एसी पार्ट. लेट मी रिमूव द लाइन्स फर्स्ट. ये एसी के लिए है, सेम मेथोडोलॉजी. You see here, in place of, यहां क्या लिखा था हमने, आर एस प्लस आर एल, राइट, दैट आर एस आर एल गॉन बिकॉज वी हैव एक्स ऑल्सो, वी हैव कैपेसिटेंस और वी हैव रिएक्टेंस और वी हैव इंडक्टेंस, राइट, सो दैट वी नीड टू इम्प्लीमेंट हियर. तो लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये करने के बाद भी आपको सेम रिलेशनशिप मिलेगा लाइक हियर, मतलब RL is equal to XL, right? Now let me go to the main part. So I believe some of you at least have connected through your laptop, so that you can do this thing with me, and it is quite interesting. And even if you don't have your laptop right now, please note down few things, few addresses. Web addresses and few tricks by which later on you can do. And let me tell you, this virtual lab facility is a facility provided by Ministry of HRD. It is free of cost. Not only India, persons living in outside, they are also using this facility. And those who are not having their direct approach to lab on daily basis, it is very wonderful facility. Not only in electronics, you can access the labs in every fundamental or even in the advanced domain of any stream of science, right? So first of all, what you have to do, vlab.co.in, this website, this you can note down. And then go to Analog Signal Network and Measurement Lab under the broad subject area electronics and communication. And another requirement is you should note down, Java and Flash should be enabled, because whatever simulation are there, they are there upon Java. They use Java and Flash. So, ये मैंने screenshot इसका capture किया है. आप इसको zoom करके एक बार देख लो. और उसके बाद हम इसी वेब पेज पे जाएंगे, राइट. तो यहाँ आप देख रहे हैं इस जगह पे एनालॉग सिग्नल्स नेटवर्क एंड मेजरमेंट लैब, और ये किसके अंदर है, ब्रॉड सब्जेक्ट एरिया है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन. दिस इज नॉट अंडर फिजिकल साइंस, राइट, ये इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग के अंदर आता है, राइट.
इसको इसका जो लिंक है उसको मैं आपको अभी चैट बॉक्स में भी पेस्ट कर रहा हूँ. बाय दैट टाइम यू कैन ट्राई इट. जस्ट अ मिनट, गिव मी वन मिनट सो दैट आई कैन कॉपी एंड पेस्ट दिस थिंग. Please hold on. Now please see your chat box. I have pasted the detailed methodology, and below that I have pasted a direct link also. So अगर आपको अभी सीधे ही जाना है, आपके पास लैपटॉप है, तो ये लिंक पे क्लिक करके आप Thevenin theorem verification पे चले जाएंगे, right? So I am now exiting from PPT and I will open my browser and I will also follow the same thing over there, right? Please wait. Can you see the web page? Whether yeah. web page is visible to you, virtual labs. Yes, sir, it is visible. Anybody can confirm? Yes, sir, it okay. is visible, sir. So, thank you, ma'am. So, let me start it from the beginning. So, jo address maine aapko bataya tha, vlab.co.in. इट इज वेरी इंटरेस्टिंग. अगर आप स्टेप्स को देखेंगे तो आपको अपने आप ही इंटरेस्ट डेवलप होगा और आप कई सारे एक्सपेरिमेंट कर डालेंगे स्टूडेंट्स के लिए. एंड वेरी मच यूजर फ्रेंडली. आप कहीं पे भी अपने कन्वीनियंस पे, घर में बैठे हैं, ऑफिस में बैठे हैं, कहीं पे भी कर सकते हैं. और दे हैव डन ट्रमेंडस जॉब. इवन ये एक्सपेरिमेंट जो आपको दिखा रहा हूँ मैं, इसमें तो आपको ऑब्जर्वेशन टेबल बनाने की जरूरत नहीं. आपको खाली एक बटन के क्लिक करने से सारी आपको रीडिंग्स भी please do not annotate on screen whoever is doing. So मैं ये बोल रहा था vlab.co.in open हो गया. इसमें नीचे जाइए तो यहाँ पे broad areas of virtual labs ये दिखता है. तो इसमें आप electronics communication पे क्लिक करेंगे and then you see different labs are there. जिस तरह से आपका एक actual यूनिवर्सिटी सेटअप होता है उसमें डिफरेंट लैब्स होती हैं, अलग अलग प्लेसेज, अलग अलग रूम्स पे. यहाँ पे भी आप देखिए अलग अलग लैब रूम्स हैं. सो आई वॉज टॉकिंग अबाउट, इसको आप याद रखिएगा, एनालॉग सिग्नल्स नेटवर्क एंड मेजरमेंट लैब. दिस हैज कम. जिनके पास लैपटॉप है प्लीज साइमल्टेनियसली डू विद मी सो दैट कहीं पे आपको जावा रिलेटेड, फ्लैश रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, आई कैन हेल्प यू आउट, राइट? अब आप यहां देखिए बाकी डिटेल्स हैं. देन लिस्ट ऑफ एक्सपेरिमेंट, क्लिक ऑन लिस्ट ऑफ एक्सपेरिमेंट. नाउ सी द ह्यूज लिस्ट ऑफ एक्सपेरिमेंट. एक लैब के अंदर इतने सारे एक्सपेरिमेंट एंड एवरी एक्सपेरिमेंट यू वांट, बेसिक इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजी लेबोरेटरी फॉर यूजी स्टूडेंट ऑल डिसिप्लिन, नॉर्टन, थेवेनिन, टेलीगन, सुपरपोजिशन, मिलमैन, ऑल दीज. और उसके बाद रेसिप्रोसिटी, मैक्सिमम पावर ट्रांसफर जो हम अभी डिस्कस कर रहे थे, ये सारे, मतलब कुछ वो एक्सपेरिमेंट जो हम डिस्कस भी नहीं कर पाए अभी पीपीटी में, दे आल्सो आर देयर. दैट्स व्हाई आई वाज रिक्वेस्टिंग टू यू, आई वाज एडवाइसिंग टू यू दैट प्लीज डेवलप द इंटरेस्ट व्हाइल डूइंग दीज एक्सपेरिमेंट. एंड दे आर सो यूजर फ्रेंडली दैट वंस यू अंडरस्टैंड द बेसिक फंडामेंटल ऑफ डूइंग दोज एक्सपेरिमेंट, यू विल नेवर रिक्वायर एनी हेल्प फ्रॉम एनी फैकल्टी और एनी सपोर्ट. They are so much well written, right? So, अब मैं सबसे पहले जाता हूँ Thevenin theorem पे. Thevenin theorem पे मैंने क्लिक किया है. Just like whatever expected, you see here, theory part is there. तो theory part में दोबारा जाने की जरूरत नहीं है, वो सारी चीजें जो हम discuss कर चुके हैं. Then procedure, procedure में जो circuit diagram इसमें use करेंगे वो given है. However, circuit diagram is not simple, it is little bit generalized. क्योंकि हमने तो अभी जो example discuss किए हैं उसमें हमने खाली एक voltage source और उसके साथ बाकी सारे resistances को consider किया है. But here
In some example, you may require to give some voltage to load also. ठीक है ना, तो आपको इसमें दो दो पावर सप्लाई दिखेंगी, बट डोंट गेट कंफ्यूज्ड. वी कैन डू अवर ओन टास्क, वट एवर रिक्वायरमेंट वी हैव वी कैन डू. तो ये प्रोसीजर पार्ट है, इस पे भी मैं अभी डिटेल में नहीं जाऊंगा. जब आप इसको करेंगे इंडिविजुअली लेटर ऑन यू कैन डू. ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट में यही चीजें आपको दी हुई होंगी कि कौन सा आपको पीसी चाहिए और क्या आपके सिस्टम रिक्वायरमेंट है. सीडी रोम ड्राइव इज नॉट रिक्वायर्ड, आई डोंट नो व्हाई दे हैव रिटन. सीडी रोम की कोई जरूरत नहीं है इसमें. और बाकी तो एकदम फंडामेंटल रिक्वायरमेंट है. इस पे तो इससे ज्यादा एडवांस तो हमारे मोबाइल होते हैं आजकल. तो देयर इज नो प्रॉब्लम विद द हार्डवेयर रिलेटेड थिंग्स. और मिनिमम दे रिक्वायर एक्सपी और विंडोज विस्टा. Nowadays we use, everybody uses Windows 10, so there is no problem. So straight away I need to go to simulator. So simulator में मैंने क्लिक किया. फिर से ये एक disclaimer देते हैं, prerequisite to run the simulator for this experiment is designated based on JavaScript platform combined with HTML5 canvas for graphics. So the users are recommended to use browser with HTML5 compatibility. तो ये देखिए, फिर ये कहते हैं कि क्लिक टू परफॉर्म द एक्सपेरिमेंट एंड न्यू विंडो इज ओपनिंग. राइट, तो बस दिस इज द एक्सपेरिमेंट. एंड लेट मी फर्स्ट ऑफ ऑल टेल यू द स्ट्रक्चर ऑफ दिस एक्सपेरिमेंट, दिस सिमुलेशन. यहां फिर से आपको प्रोसीजर दिया हुआ है लेफ्ट हैंड साइड में, ठीक है. और ये आपका एक्चुअल सिमुलेशन है. यहाँ पे आपको जो ये व्हाइट ब्लॉक्स दिख रहे हैं, इसमें आपको ड्रॉप डाउन विंडोज दिख रही है. राइट, तो इनको आप वैल्यू चेंज कर सकते हैं. जैसे 110 लिखा हुआ है, मैं 200 कर सकता हूँ, ठीक है. तो डिपेंडिंग अपॉन माय रिक्वायरमेंट. तो अभी मैं उसको चेंज नहीं कर रहा हूँ. लेट मी यूज द डिफॉल्ट वैल्यू. एक बार मैं फिर से इसको ओपन करता हूँ टू यूज द डिफॉल्ट वैल्यू. तो अभी मैं इसके साथ कोई चेंज नहीं कर रहा. और दो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर है इसमें. यू सी दीज टिक मार्क, एक टिक मार्क यहाँ पे दिख रहा है और एक टिक मार्क यहाँ पे दिख रहा है. They are actually the fuse of the circuit. आपने मतलब कोई एकदम रेंडम वैल्यू रख दी रेजिस्टेंस की या वोल्टेज आपने बहुत ज्यादा कर दिया. तो आप लैब का सोचिए, जब आप एक्चुअल में ऐसा एक्सपेरिमेंट कर रहे होंगे और आपने बहुत ज्यादा अनवांटेड वैल्यू रख दी, रेंडम वैल्यू रख दी, तो वो फूक जाता है, कई बार धुआं आने लगता है. और अगर वो सिक्योर एक एक्सपेरिमेंट होगा तो मोस्ट ऑफ द टाइम उसका फ्यूज जो है वो बर्न हो जाता है. तो सेम थिंग इज ऑल्सो देयर हियर. अगर आप इसमें बहुत ही रैंडम वैल्यू यूज कर देंगे वोल्टेज की या पावर की, तो ये यहाँ पे जो ये क्लिक एक चेक साइन आ रहा है, इसकी जगह एक क्रॉस बना हुआ आ जाएगा. तो इसका मतलब है कि फ्यूज उड़ चुका है. आप उस पर दोबारा से, अभी इस पर क्लिक नहीं हो रहा है, आप दोबारा उस पर क्लिक करेंगे तो वो दोबारा से यही साइन बन जाएगा. मीन्स यू हैव री इंस्टॉल्ड द फ्यूज. मीन्स ऑल द प्रोसीजर विच यू डू इन द लैब यू आर डूइंग ऑन द कंप्यूटर स्क्रीन विद द हेल्प ऑफ योर माउस. How beautiful this thing is. Need not to go anywhere. और अभी का जो lockdown का time चल रहा है, we are not able to reach our institute or our lab. We cannot access them. So this is very much useful for us, right? So यहाँ से भी आप procedure को follow कर सकते हैं. एक short procedure है, हम इसी को पढ़ के इसको करेंगे. Let me zoom it little bit. Just a minute. ओके, कीप ऑल द रेजिस्टेंसेज R1, R2, R3 एंड RL क्लोज टू देयर रेस्पेक्टिव मैक्सिमम वैल्यूज. चूज एनी आर्बिट्ररी वैल्यू ऑफ V1 एंड V2. पहली रीडिंग के लिए मैं कुछ भी नहीं चेंज करने वाला. राइट, मैं R1, R2, R3 ये कह रहा है कि जो यहाँ पे डिफॉल्ट वैल्यू दी हुई है उनके आसपास ही रखिएगा. आसपास ही रखिएगा मतलब आप कुछ रैंडम रख देंगे तो हो सकता है इसका सर्किट का फ्यूज उड़ जाए, फिर आपको वही प्रोसेस करनी पड़े. तो बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं करना. मींस यू कैन डू 10 ओम, 50 ओम, 100 ओम, बट ये ऐसा नहीं कि आपने एक पहला 1 ओम पे करा, दूसरा 1 किलो ओम पे कर दिया, इस तरह से नहीं कर सकते. राइट, सो दैट थिंग यू हैव टू टेक केयर अबाउट. देन एक्सपेरिमेंटल पार्ट सेलेक्ट. केस 1, Select switch S1 to power and S2 to load. Simulate the program. Observe the result from table 1. Now this thing we need to understand. ये case 1, case 2, case 3 क्या है? यहाँ देखिए, ये case. You can see my mouse, I think. Mouse pointer.
Here my mouse pointer is over case 1. Then adjacent to it we have case 2A, case 2B, then case 3. मतलब ये different setup है इस virtual experiment के, right? So first of all we need to do case 1. Case 1 में switch S1 to power and S2 to load. ये है आपका switch S1. This is S1. अगर आपको दिख नहीं रहा तो आप ये अभी तो ये खाली circuit वाला part use होना है, तो इसमें आप zoom करके देख सकते हैं. And please try to recognize every component, right? और इसमें थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन आपको दिख रहा होगा क्योंकि वेरिएबल रेजिस्टेंसेस हम यूज कर रहे हैं. आप R1 लीजिए, R2 लीजिए, R3 लीजिए, RL लीजिए, सब की वैल्यू आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है. और यहाँ देखिए टॉप राइट में आपके पास एक एमीटर है और यहाँ एक वोल्ट मीटर है, राइट. सो एट एवरी फंडामेंटल पॉइंट ऑफ द सर्किट वी कैन डू ईच काइंड ऑफ मेजरमेंट. तो मैं अब ये इंस्ट्रक्शन फॉलो करना स्टार्ट करता हूँ. S1 टू पावर, तो ये S1 है, इसको पावर में कर दिया. S2 टू लोड. डू यू नो द मीनिंग ऑफ दिस सेटिंग? क्योंकि ये फर्स्ट टाइम आपका इस सेटिंग में करने का मतलब, यहां आप क्या ऑप्शन थे? और पावर शॉर्ट इंटरमीडिएट. पावर मतलब ये जो वोल्टेज का एक सोर्स हमने यहाँ पे दिया है, 110 वोल्ट दिखा रहा है V1, तो ये एक्चुअली फ्लो करने लगा है. दूसरे केसेस क्या है? हम उसको शॉर्ट कर रहे हैं. इंटरमीडिएट मींस ना हम उसको पावर दे रहे हैं ना हम उसको शॉर्ट कर रहे हैं, राइट. मींस वी आर मेकिंग काइंड ऑफ इनफाइनाइट रेजिस्टेंस टू दैट सिचुएशन. प्रेजेंटली व्हाटएवर एक्सपेरिमेंट वी हैव टू डू वी विल नॉट रिक्वायर टू यूज दिस इंटरमीडिएट कंडीशन, आइदर पावर और शॉर्ट, राइट. तो सबसे पहले हम उसको पावर दे रहे हैं. लोड का मतलब क्या है? लोड का मतलब यह है कि जो लोड रेजिस्टेंस यहाँ पे लगाया गया है, सी माई माउस पॉइंटर 500 ओम आपको दिख रहा है, ये लोड वाला जो रेजिस्टेंस है ये हमारे सर्किट में आ गया है. और आप देखिए ये बेसिकली जो स्विच है ना, प्लीज जूम वेयर माई माउस पॉइंटर इज, यहाँ पे आपको ये थोड़ी सी लाइन सी दिखी हुई है जैसे कि एक कम्यूटेटर स्विच में होती है. ये है DPDT स्विच. आइदर यू टेक दिस S1 और यू टेक दिस S2. मतलब जहां पे आपको DPDT इज डबल पोल डबल थ्रो स्विच. पोल्स आर ओनली 2 बट आउटपुट अरेंजमेंट आर मोर देन 1. इनपुट एक ही है लेकिन आउटपुट में हमारी कंडीशन 2 हो सकती है. मतलब जैसे अगर आपने वेरिएशन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड वाला एक्सपेरिमेंट किया है तो उसमें हम एक कम्यूटेटर नाम की डिवाइस यूज करते हैं, ठीक है ना. कम्यूटेटर इज द सिंपलेस्ट एग्जांपल ऑफ DPDT. तो यहाँ पे दोनों स्विच DPDT है क्योंकि ये अलग अलग अरेंजमेंट को आपके लिए कर रहे हैं, ठीक है. तो S1 का देखिए, अभी ये यहाँ की तरफ कनेक्ट है, ये इस तरफ भी कनेक्ट हो सकता है व्हेन वी गिव द करेंट टू इट, राइट. तो ये हमने सेटिंग कर दी है. सर्किट एनालिसिस टू डिटरमाइन लोड करंट IL. टू गेट द लोड करंट सेलेक्ट स्विचेज S1 टू पावर एंड S2 टू लोड एंड देन क्लिक ऑन सिमुलेट. अभी आप देखिए लोड करंट इज शोइंग 0 क्योंकि अभी मैंने सिमुलेट नहीं किया. तो बाकी सारी सेटिंग मैंने डिफॉल्ट रखी है, कुछ चेंज नहीं किया, राइट. आई एम ओनली चेंजिंग कैलकुलेटिंग और सिमुलेटिंग द प्रेजेंट एक्सपेरिमेंट कंडीशन. तो सिमुलेट मैंने क्लिक किया, यू सी हियर 0.10645 हैज कम, राइट. सो यू कैन नोट डाउन हियर. हाउएवर लेटर ऑन देयर इज अ यूनिक मेथड टू ड्रॉ द ऑब्जर्वेशन टेबल ऑल्सो. सो IL, आई एम ऑल्सो नोटिंग इट डाउन, कम्स आउट टू बी 0.10645. Right? ये हो गया पहला वाला पार्ट एक्सपेरिमेंट का, हो गया पहली रीडिंग का पहला पार्ट हो गया. देन केस 2A, व्हाट वी नीड टू डू, ये आप ध्यान करिए. जब हम पढ़ रहे थे थेवेनिन थ्योरम, देयर वर 4 स्टेप्स. ये वही 4 स्टेप है जहां हम केस 1, केस 2A, केस 2B और केस 3 लिख रहे हैं ना, दे आर दोज 4 स्टेप्स ओनली. तो सारी चीजें अकॉर्डेंस में है, दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड. नाउ गो टू स्टेप 2. Apply switch S1 to power and S2 to intermediate. Simulate the
simulate the program and read Thevenin voltage VTH from case 2, right? So in case 2A, ये तो हमको power में ही रखना है, but this we have to keep in intermediate, right? उसमें हमने क्या किया था, we have if you see the procedure of Thevenin theorem, we have removed that, means we are disconnecting between these two terminals, right? So the intermediate term, meaning we are disconnecting it, right? So simulate kiya, then Thevenin voltage we calculated as 8.500. So VTH has come as 8.500. Note it down. Ye dusra step ho gaya, right? Then come to the third step, Thevenin resistance analysis. अब हमको RTH की भी जरूरत होगी, तो let me click here on case 2B, और case 2B के procedure में आप देखिए, apply switch S1 to short and S2 to power. Simulate the program, read the Thevenin resistance RTH from case 2 tab, right? तो ये बोलता है कि इसको तो कर दीजिए short, पहले दो setting में power पे रहा था, अब ये इसको short करने को बोल रहा है, और इससे पिछले स्टेप में हमने इसको हटा दिया था. नाउ वी हैव टू पुट इट इन पावर. नाउ इट इज बैक इनटू द सर्किट. बस उसके बाद सिमुलेट करिए. थेवेनिन रेजिस्टेंस कमिंग आउट टू बी 275.00. नोट इट डाउन. Then last case. In last case, specify the load resistance in case of the result table as the same load resistance entered in the main circuit. Simulate the program, read load current IL from case 3 tab. Compare the load current IL obtained from above two cases. Last line is important. और कुछ नहीं करना है इसमें, comparison करना है, ठीक है ना? अभी load current IL की value हमको नहीं मिली है, जो सबसे पहले वाले step में हमको मिला था. Listen me carefully. IL की जो सबसे पहले केस वन में जो वैल्यू हमको मिली थी, दैट वाज द डायरेक्ट मेजरमेंट. ये इस एमिटर के द्वारा नापी गई वैल्यू थी, वो जो यहाँ लगा हुआ है सर्किट में. लेकिन अब हम जब ये निकाल रहे हैं और लास्ट स्टेप में हम कैलकुलेट करके निकाल रहे हैं, तो फाइनली हमको क्या करना होगा, वट एवर मेजर्ड वैल्यू वी हैव फॉर द फर्स्ट स्टेप, दैट शुड कम इक्वल टू द कैलकुलेटेड वैल्यू विच इज कमिंग इन केस 3, मीन स्टेप 4, एंड वो शुड बी सेम. सिमुलेट किया तो 1.0645 आ गया. इसको भी आप नोट करें, 0.10645. Now a very unique feature of this simulation. At the bottom you can see fill data to the table. Click करिए इसको, और the observation table is updated. Change the resistance and voltage source value to take another observation. Observation table भी update हो गई, लेकिन कहाँ? See at the bottom. ये देखिए. I think you can see these data. First of all, we obtained the value of IL, that was 0.10645. Then we calculated the value of VTH, RTH 275, ये आई थी, right? और VTH हमारा कितना आया था, 82.50, ये आ गया. और ये कैलकुलेशन है, ये फॉर्मूला लिखा हुआ है यहाँ देखिए. सो कैलकुलेशन से जो वैल्यू आ रही है, आप इसको वेरीफाई करके भी देख सकते हैं बाद में, कैलकुलेट करके कैलकुलेटर से, दैट इज एग्जैक्टली सिमिलर टू द मेजर्ड वैल्यू. दिस इज द वेरिफिकेशन ऑफ दिस एक्सपेरिमेंट, राइट? अब मैं क्विकली एक दूसरा रीडिंग लेके बताता हूँ, ठीक है ना? वोल्टेज 110 की जगह मैंने कर दिया 120. Listen me carefully and watch my action. Resistance R1 को मैंने कर दिया 100 की जगह 200, और ये 2000 हो गया. और इसको मैंने 200 की जगह कर दिया 250. इसको मैंने कर दिया 350. इस वोल्टेज को आप मत चेंज करिए,
लोड रेजिस्टेंस को आप चेंज कर दीजिए 600। ऑलमोस्ट सारी चीजें चेंज कर दी मैंने। नाउ आई एम प्रिपेयरिंग फॉर सेकंड रीडिंग। अब आप देखिए कितना काम फास्ट होता है। सबसे पहले आपको पहला स्टेप करना है S1 टू पावर, S2 टू लोड, S1 टू पावर, S2 टू लोड, ठीक है। सिमुलेट करिए, वैल्यू आ गई। अब मैं इसको नोट भी नहीं कर रहा क्योंकि अब मुझे मेथड पता चल गया कि वो सीधा ऑब्जर्वेशन टेबल में चला जाएगा। लेकिन वन थिंग यू नीड टू टेक केयर, अब आप इसमें कोई चेंज नहीं करेंगे। जहां से आपने एक स्टेप में सिमुलेशन चला लिया ना एक केस में, आप सपोज करिए केस टू में गए और आपने इसको 140 कर दिया, तो फिर आपका वेरिफिकेशन नहीं होगा क्योंकि केस वन का जो डेटा है वो आपके पहली वाली सेटिंग से कैलकुलेटेड है, ठीक है। दूसरे के लिए S1 टू पावर, S2 टू इंटरमीडिएट, सिमुलेट, आ गई वैल्यू। केस टू भी S1 टू शॉर्ट, S2 टू पावर, शॉर्ट, S2 टू पावर, सिमुलेट, हो गया। गो टू केस थ्री। केस थ्री में जैसे मैंने बताया था कोई सेटिंग चेंज नहीं है, बस खाली आप सिमुलेट करिए और फिल डेटा इनटू द टेबल। एंड आई एम कीन टू सी द आउटपुट्स। मेरे को चेक करना होता है पहला और आखिरी कॉलम। फॉर्चुनेटली अगेन वी आर गेटिंग द सेम आउटपुट, मेजर्ड वैल्यू ऑफ IL एंड द कैलकुलेटेड वैल्यू ऑफ IL विद द हेल्प ऑफ द स्टेप्स फॉलोड which are mentioned in the description of Thevenin's theorem, we are getting the same thing, right? So in this way, we can do this experiment. Now, let me discuss quickly one more experiment. Norton is means you can say it is similar to, almost similar to Thevenin's theorem only. So I am first of all going for the superposition theorem. Thevenin Norton almost एक जैसा ही है, एक जैसा ही circuit है, खाली उसका power source का थोड़ा सा difference आता है, तो आप procedure पढ़ के कर सकते हो, ठीक है ना। तो उसको मैं पहले नहीं पढ़ रहा हूँ। First I would like to verify superposition theorem, जिसमें हम ये कर रहे थे कि हम जो उसके वोल्टेज सोर्सेज हैं उनको हटा हटा के जो भी उसकी वैल्यू आती थी उसको हम कैलकुलेट कर लेते थे, राइट। एनीबडी इज डूइंग एक्सपेरिमेंट विद मी ऑन लैपटॉप, इफ डूइंग प्लीज मैसेज मी विद योर रिस्पॉन्स, इफ नॉट देन प्लीज नॉट नोट डाउन द स्टेप्स व्हिच आई एम फॉलोइंग। तो सुपरपोजिशन थ्योरम मैं कर रहा हूँ। स्ट्रेट वे आई विल गो टू सिमुलेटर बिकॉज आई डोंट हैव मच टाइम नाउ। तो सिमुलेटर में गए, ये वही डिस्क्लेमर है, और उसके बाद परफॉर्म द एक्सपेरिमेंट। सिमिलर स्ट्रक्चर इज वंस अगेन देयर, यू कैन सी द नेटवर्क डायग्राम। ये थोड़ा सा बड़ा है तो मैं इसको जूम आउट कर लेता हूँ, राइट। तो प्रोसीजर, सेट ऑल द रेजिस्टेंसेस R1, R2 एंड R3 एंड चूज एनी आर्बिट्ररी वैल्यू ऑफ V1 एंड V2। सर्किट डायग्राम इज अकॉर्डिंग टू दैट डायग्राम विच वी हैव डिस्कस्ड इन आवर PPT, बट जो एडिशनल कंपोनेंट्स यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, आपको एक बार को लगेगा कि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। उससे देखिए, दो DPDT है, मतलब आपको स्विच में उसमें पावर देना चाहते हैं, या आप उसको शॉर्ट करना चाहते हैं, या आप उसको डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं विद द हेल्प ऑफ इंटरमीडिएट सिचुएशन, राइट। और साथ में आपको देखिए, जैसा आपको एक्चुअल मीटर होता है या जैसा उसका डिस्प्ले होता है, उसकी तरह ये आपको दिख रहे हैं, तीन एमिटर लगे हुए हैं, दैट इज रिक्वायर्ड फॉर द मेजरमेंट ऑफ करंट, ठीक है ना। तो ये सारी डिटेल आप प्रोसीजर से पढ़ सकते हैं, नॉट वेस्टिंग टाइम ऑन दैट। आई वांट टू टेक एटलीस्ट वन रीडिंग ऑफ दिस एक्सपेरिमेंट ऑल्सो, सो दैट यू कैन प्रोसीड विथ दिस। सो केस वन, इसमें भी तीन केस हैं,
presence of both the sources, select switch of S1 and S2 to power and simulate the program, observe the result from case 1 tab. आप केस वन से जनरली कंफ्यूज मत होना. केस वन ऐसा है ना जो आपको क्वेश्चन में डेटा दिया रहता है. जैसे मैंने दो एग्जांपल करे थेवेनिन के साथ, नॉर्टन के साथ या मैक्सिमम पावर के साथ. सो सबसे पहले मैंने आपको एक सर्किट डायग्राम दिखाया ना, उसमें तो सारी चीजें थी, उसमें सारे वोल्टेज सोर्सेज थे, उसमें रेजिस्टेंसेज थे. तो केस वन इज बेसिकली टू शो दैट ओरिजिनल प्रॉब्लम. तो उसमें आप ये मत कंफ्यूज करना कि यार ये क्या हो रहा है कि इसमें तो हम कोई चीज रिड्यूस कर ही नहीं रहे. तो यू लुक हियर, बोथ स्विचेज आर इन द पावर कंडीशन, मतलब दोनों लाइट जो दोनों जो पावर सोर्सेज हैं वो एक्टिव है. एंड स्टिमुलेट द प्रोग्राम. और पहली सेटिंग के लिए मैं आपको भी यही एडवाइस करूंगा, जो पेज आपके सामने खुलता है ना वह उसमें जो डिफॉल्ट रीडिंग पड़ी रहती है उसको यूज करा करिए, ठीक है ना. और उसके बाद भी आप उसमें माइनर चेंजेस करिए, मतलब 100K 200K, क्योंकि आपको 5-6 रीडिंग लेनी होगी तो आपकी कंप्लीट जो रेंज होगी वो ताकि 1000 से या 2000 से ज्यादा ना जाए इन टर्म्स ऑफ रेजिस्टेंस. और इन टर्म्स ऑफ अगर आप वोल्टेज चेंज कर रहे हैं तो उसमें तो आपको और भी छोटे स्टेप लेने पड़ेंगे. आप उसमें 25K ले लीजिए या 10K ले लीजिए, बेटर है, उससे ही अच्छा खासा डिफरेंस पड़ जाएगा. और करंट में कहीं पे आपको चेंज करने का आता है तो करंट में तो और भी छोटे करने चाहिए. करंट सबसे खतरनाक होती है इंस्ट्रूमेंट्स को जहां तक डैमेज करने का सवाल है. जो भी आपको पता है जहां भी आप हीट लॉस या हीट जनरेटेड निकालते हैं आपको करंट ही काम आती है. तो करंट को आप सडनली बढ़ा देंगे तो यहां पे जो ये चेक साइन देख रहे हैं आपको दो, ये क्रॉस बन जाएंगे दोनों और आपका सिमुलेशन काम करना बंद कर देगा अनटिल एंड अनलेस यू आर नॉट रेक्टिफाइंग इट. तो ठीक है, मैं डिफॉल्ट के साथ काम कर रहा हूँ. सेटिंग मैंने बिल्कुल एज एडवाइस कर दिया है. सिमुलेट, तो ये डेटा आ गया. What is this data? A1 emitter reading, A2 emitter reading, A3 emitter reading, right? तो यहाँ पे जो ये mesh, दो mesh है इसमें basically. एक ही left hand side का और एक right hand side का, और एक इनके बीच में एक common arm है. तो obviously इसमें तीन तरह की current flow हो रही होंगी, I1, I2, I3. इस left arm में अलग हो रही होगी, राइट आर्म में अलग हो रही होगी और मिडिल आर्म में अलग हो रही होगी. इसीलिए इस बंदे ने तीन एमिटर यहाँ पे कनेक्ट कर दिए, राइट. तो वो पहले स्टेप में आपको इन तीनों का आउटपुट मिल गया जो कि सिंपल है. लेट मी गो टू केस टू. इन प्रेजेंस ऑफ V1 ओनली अप्लाई स्विच S1 टू पावर एंड S2 टू शॉर्ट. नाउ आई थिंक आई नीड नॉट टू डिस्कस इट बिकॉज थिंग्स आर ऑब्वियस. इसको शॉर्ट कर देना है, S2 को शॉर्ट कर देना है और उसका आप रिजल्ट जानते हैं क्या होगा. और कुछ नहीं करना मुझे, सिमुलेट कर दीजिए तब भी आपको चीज़ें मिल गई. और जल्दी से आप केस 3 में जाइए. अब इसका रिवर्स होना चाहिए, ये वाला तो पावर में आ जाना चाहिए, ये शॉर्ट हो जाना चाहिए. अप्लाई स्विच S1 टू शॉर्ट एंड S2 टू पावर. S1 को शॉर्ट, S2 टू पावर. सिमुलेट कर दीजिए, राइट. और जैसे ही आप केस 3 करते ना अपने आप ये बटन आ जाता है फिल डेटा टू द टेबल. ओके करेंगे, यू सी द कंप्लीट डेटा ओवर हियर. अब इसका वेरिफिकेशन क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल यू सी इफ यू कैन रीड द टेक्स्ट इन टू दिस टेबल. दिस इज I1, दिस इज I2, दिस इज I3, राइट. ये किसमें है? जब दोनों V1 V2 प्रेजेंट है, मतलब जो इनिशियल कंडीशन है. और ये भैया हमको कैसे मिल गया? ये ऐसे मिल गया कि हमने उसमें एमीटर भी तो लगाए हुए हैं, तीन एमीटर लगाए हुए हैं ना, तो ये उनकी रीडिंग है. तो हम वेरीफाई कैसे करेंगे सुपरपोजिशन थ्योरम को? हम इन प्रेजेंस ऑफ V1 करेंगे पहले और उसमें I1, I2, I3 निकालेंगे. फिर इन प्रेजेंस ऑफ V2 ओनली करेंगे, V1 को हटा देंगे और वहां भी हम I1 निकालेंगे, I2 निकालेंगे, I3 निकालेंगे. वैसे इसमें डैश नोटेशन यूज करना चाहिए था इन्होंने, तो ये जैसे यहाँ I1, I2, I3 हो गया और यहाँ I1 डैश, I2 डैश, I3 डैश हो गया. तो अब हमारा प्रूफ क्या है? प्रूफ क्या होगा इस थ्योरम का? कि व्हाटएवर वैल्यू आई एम गेटिंग हियर, प्लीज लिसन मी केयरफुली, व्हाटएवर वैल्यू आई एम गेटिंग हियर इन द फर्स्ट सेल, that should be the summation of this factor plus this factor. जोड़ के देख लीजिए, ये value है 0.39032
और ये वैल्यू है 0.56774 और ये है -0.17742. क्विकली यू डू द समेशन, यू विल ऑब्टेन द फर्स्ट कॉलम कंटेंट ओनली. इसी तरह से जो सेकेंड सेल का जो कंटेंट है -0.10645, इट शुड बी द समेशन ऑफ दिस वन एंड दिस वन. इसको भी फटाक से करके देखिए, आपको वही चीज मिलेगी. एंड सेम थिंग इज फॉर द थर्ड सेल, ये इसका और इसका जो समेशन है वो आपको मिलेगा. ठीक है, दूसरी रीडिंग लेनी है आप 250 कर दीजिए, 350 कर दीजिए, 600 कर दीजिए, राइट. और लेटर ऑन यू कैन प्ले विद द वोल्टेज ऑल्सो. मैं वोल्टेज अभी चेंज नहीं कर रहा हूं, नॉट टू कंफ्यूज यू, लेकिन वोल्टेज को भी आप चेंज कर सकते, कोई कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है. ठीक है, तो केस वन में तो कुछ नहीं करना है, दोनों को पावर में करना है. सिमुलेट कर दिया, तीनों वैल्यूज आ गई. केस टू में गया, इसको शॉर्ट किया, सिमुलेट किया, तीनों वैल्यू आ गई. केस थ्री में इसको शॉर्ट किया, इसको पावर में लाया, सिमुलेट किया, फिल डेटा टू द टेबल किया, माई सेकेंड रो इज रेडी. अगेन आई कैन चेक दिस इक्वल टू दिस प्लस दिस, इट सीम्स. सिमिलरली दिस इक्वल टू दिस, सॉरी दिस प्लस दिस, वो भी होना ही चाहिए, राइट. सो इन दैट वे वी कैन प्रूव इट ऑल्सो.